राम राम सभी फार्मर भाइयों को। ये अपने पास भाई 30 से 40 किलो के वेट के बच्चे हैं। साफ सुथरे बच्चे हैं, फीड के बच्चे हैं, फीड खा भी रहे हैं भाई। जिस किसी भाई को लेने हो संपर्क कर सकता है भाई। बढ़िया लार्ज वाइट के बच्चे हैं। 30 तक 40 केजी के बीच के इनका वेट है।